अच्छा लगा तो हॉन्ग मारो, मतलब हॉरर होना बजा बजा भाई बजा। एक राहुल एक मेरा। देख सकते हैं क्या लिखा है भाई यहाँ पे, ये इडली मुझे दे दे ठाकुर, और वो नहीं बोल रहा है। सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज जाने वाले हैं रात को मामा को लेके घूमने के लिए, नॉर्मल डे पे भी जाएंगे। तो फिलहाल तो अभी चलते हैं घर पे, कुछ खा लेते हैं, और आज कंप्यूटर क्लास भी जाना, उसके लिए भी रेडी होना पड़ेगा क्योंकि मैं कपड़ा नीचे चुके हूँ। तो पहले चलते कुछ खा लेते हैं घर पे। देख सकते हैं मीमी टीमी को अपने खुद को ही बना लिए ये देखिए गाइस, ये तुम ही हो ना? हैं? हाँ ये तुम हो ना? मार क्यों रही हो उसको, तो तुम ही बनाई हो अभी। ठीक, चलो इसको तोड़ के दिखाओ, चलो देखता हूँ कितना हिम्मत है। चलो चलो देख रहे हैं तुमको भी। क्या कह रहा है? हाँ नहीं तो आता तो नहीं है कुछ। ऐसे करके दिखाओ, ऐसे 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 करके दिखाओ, ऐसे करो। आता तो नहीं है कुछ। ये क्या अच्छा सुंदर बना दियो अपने तरह, तुम्हारी तरह ही तो दिख रही है ये पूरा। डायन लग रही है, डायन लग रही है। देखो देखो तुम्हारी तरह ही डायन लग रही है, देखो ये देखो। बाप रे बाप, जादू टोना कर रही हो इधर पे। हाँ कहाँ जा रही हो रेडी होके? कहाँ जा रही हो? डांस कंपटीशन है? ड्राइंग कंपटीशन। अच्छा इसलिए ड्राइंग प्रैक्टिस करी थी, वैसा ड्राइंग बनाओगे ना तो तुमको भगा देगा सब। भाग। तो गाइस रेडी तो हो चुके हैं कंप्यूटर क्लास जाने के लिए। अब चलते हैं कंप्यूटर क्लास, और आके सोच रहे हैं मामा के साथ कहीं बाहर पे जाएं, निकले, क्योंकि घर पे ही पड़े हैं ना, तो वो घर पे ही रहते हैं, बोर हो जाते होंगे। दिल्ली में रहते हैं तो इधर उधर जाते रहते हैं। तो पहले चलता हूँ कंप्यूटर क्लास, बोले जल्दी आने के लिए, तो जल्दी आना भी है, इसलिए थोड़ा सा जल्दी निकल रहा हूँ आज। तो गाइस एक चीज़ दिखाऊँ आप लोग को, ये देखो यार। अभी देखो, अभी इधर पे ज़्यादा फॉग वगैरह नहीं है। हाँ पहले जब था ना तब यहाँ पे कितना फॉग था, ठंड बहुत लगता था भाई यहाँ से। फिलहाल तो अभी ब्रिज पे चलते हैं कंप्यूटर क्लास। तो भाई ये देख सकते हैं क्या लिखा है भाई यहाँ पे, ये इडली मुझे दे दे ठाकुर, और वो नहीं बोल रहा है। ऑर्डर आ गया है, नल्ले सब बैठे हैं, उसका ऑर्डर नहीं है इसलिए देख सकते हो। ये लिखा है अच्छा लगा तो हॉन्ग मारो, मतलब हॉरर होना बजा बजा भाई बजा। एक राहुल एक मेरा एक मामा किया। चलो भाई सबको अच्छा लगा यार, सबको अच्छा लगा। तो लोग को इधर पे एंड करते हैं। सो आई होप आप लोग को अच्छा लगा होगा। तो टाटा बाय बाय, टेक केयर। और अच्छा लगा तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो यार, और सपोर्ट करो। टाटा बाय बाय, टेक केयर।